हेलो गाइस, तो आज हम लोग करने जा रहे हैं अपने रेडमी नोट 8 प्रो में पबजी टेस्ट। तो दोस्तों, आप लोग के मन में जैसा डर रहा होगा कि पबजी रेडमी नोट 8 प्रो में कितना हीट करता है, मोबाइल कितना हीट कर जाता है और कितनी बैटरी ड्रेन करता है और क्या परफॉर्मेंस देता है। तो चलिए दोस्तों, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, मेरा पबजी ऑन हो चुका है। तो दोस्तों, परसेंटेज है हम लोग का 46। तो हम लोग वीडियो करते हैं आगे प्ले। तो आप लोग एंजॉय करिए वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगेगी। तो हम लोग का पबजी हो गया अभी स्टार्ट। तो चलिए दोस्तों, हम लोग देखते हैं कैसी परफॉर्मेंस आती है। और दोस्तों, हम लोग को जो वो होगा विनिंग पॉइंट, तो हम लोग वहाँ पर आपको दिखाएंगे कितनी देर पे हुआ है कि नहीं। जैसे कि आप देख सकते हैं, हम लोग की टीम जीत चुकी है और दोस्तों मेरे हैं 35 kills। तो दोस्तों अभी यही से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रेडमी नोट 8 प्रो में किल ले जाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। और अगर जैसे कि आप स्मूथ एक्सट्रीम खेलते तो आपको अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। दोस्तों, इसमें थोड़े थोड़े फ्रेम ड्रॉप्स होते हैं बीच में, पर इतना कोई इशू नहीं है, इतना कोई बहुत बड़ा इतने ज़्यादा नहीं होते हैं। कुछ स्टेबलाइजेशन मिलती है कि आप आराम से खेल सकते हैं पबजी के अंदर। दोस्तों, आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो। दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना अगला गेम। तो दोस्तों, हम लोग देखते हैं इसमें कैसी परफॉर्मेंस होती है, कैसा क्या होता है, कितने फ्रेम ड्रॉप्स होते हैं। तो चलिए यही दोस्तों, हम लोग कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो को। तो आप लोग देखिए बढ़िया। दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, हम लोग एक और बार जीत चुके हैं। तो दोस्तों, आप लोग को समझ ही गए होंगे, आप लोग को रेडमी नोट 8 प्रो में किल ले जाने में कोई दिक्कत नहीं होगी स्मूथ और एक्सट्रीम पे। तो दोस्तों, हम लोग के पास थोड़े से मिनट और बचे हैं, तो हम लोग दोस्तों उसमें खेल लेते हैं इरेंगल। तो देखते हैं दोस्तों इरेंगल में कैसा हम लोग का मोबाइल परफॉर्म करता है और क्या फ्रेम ड्रॉप्स क्या उतरने में क्या होते हैं। तो आप लोग को आखिर में पता चलेगा दोस्तों। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो देखते रहिए। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो हम लोग लेकर चलते हैं अपने होम स्क्रीन पे। हट गया हट गया हट गया। तो दोस्तों, ऐसे कि हम लोग ले चलते हैं आपको अपनी सेटिंग में। और बैटरी परसेंटेज आइकन खुल जा।
तो दोस्तों देख सकते हैं जैसे कि हमारा बैटरी बची है 36%। तो दोस्तों ये हम लोग का आधे घंटे गेम प्ले था, जिसमें से 46 में से 36 बची है, जो स्मूथ और एक्सट्रीम हम लोग ने गेम खेला था। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं 10% बैटरी ड्रेन हुई है। तो दोस्तों आप लोग यहीं से पता लगा सकते हैं कि इसका कैसा बैटरी बैकअप रहता है आधे घंटे गेम प्ले में स्मूथ एंड स्ट्रीम पे। तो दोस्तों हम लोग कैमरे की चार्जिंग खत्म हो गई थी दोस्तों, हम लोग दोबारा चार्ज लगा के शूट किया। तो दोस्तों हम लोग अगर ले चलते अपनी सेटिंग में तो हम लोग खेलेंगे HDR अल्ट्रा। दोस्तों हम लोग देखते हैं अपनी बैटरी परसेंटेज जो हम लोग की है 64%। तो हम लोग देखें दोस्तों हम लोग आधे घंटे गेम प्ले करेंगे एंगल में HDR अल्ट्रा का। देख सकते हैं हम लोग लगा रहे हैं HDR अल्ट्रा। तो ओके ओके कर गया। तो हम लोग देख सकते हैं दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना गेम। तो हम लोग गेम स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हमको खेलने में थोड़े बहुत बीच में फ्रेम ड्रॉप्स का देखना पड़ा था, पर दोस्तों इतना नहीं हो फ्रेम ड्रॉप्स थे, थोड़ा सा हल्का सा अटका था एक जगह पे। तो दोस्तों आप लोग अगर जैसे 16-17-15 हज़ार में अगर बजट में लेना चाहते हैं इसको तो आप लोग ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं जाएगी गेम प्ले में और बाकी डिवाइसेस के। तो दोस्तों आप लोग ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ ग्राफिक्स कितनी अच्छी देखिए, हम लोग मौली फेंकते हैं, देखिए मौली कितनी बड़ी फ्लेम में कर दिया हम लोग मौली का। अगर अंदर जाके देखते हैं चल भाई अंदर देख सकते हैं सिर्फ फ्लेम की एकदम ग्राफिक्स एकदम गजब की हैं। तो दोस्तों आप लोगों को ग्राफिक्स में कोई दिक्कत नहीं जाने वाली। और दोस्तों अगर आपका देखते इस गेम में चिकन डिनर जाता नहीं जाता है तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हम लोग का चिकन डिनर लग गया है। तो दोस्तों मैं VP नहीं बना बट मेरे किल ज़्यादा थे, तो कोई बात नहीं, आप लोग को दिखाने के लिए वीडियो बनानी थी। तो दोस्तों आप लोग अगर इसको स्मूथ और एक्सट्रीम पे खेलते हो तो ज़्यादा आप लोग को अच्छा लगेगा और ज़्यादा स्मूथ लगेगा आपको। अगर मैं अपनी राय फ़ोन की ना दूँ तो 16-15 हज़ार की रेंज में आपको इससे अच्छा गेम प्ले किसी में और में नहीं मिलेगा। एक्सट्रीम तरह के इसमें ऑप्शन आता है स्मूथ पे। दोस्तों जैसे कि हम देख सकते हैं टाइम पड़ चुकी है और दोस्तों आप लोग समझ ही गए होंगे कि Redmi Note 8 Pro में कैसा चलता है। दोस्तों ऐसे कि हम आपको बता दें कितनी बैटरी ड्रेन हुई है। तो चलिए दोस्तों आप लोग जैसे अपनी सेटिंग में तो हम लोग चलते हैं बैटरी के ऑप्शन में। तो दोस्तों देख सकते हैं जैसे कि हम लोग की बची है
54% बैटरी। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर बची है 54 और ट्रेन हुई है 10% बैटरी। तो दोस्तों अगर आप लोग स्मूथ और एक्सट्रीम खेलते तो बैटरी में तो कोई दिक्कत नहीं, बट आपको FPS ज़्यादा मिलेंगे तो आपको खेल देने में ज़्यादा आसानी होगी। तो दोस्तों आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगे। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। दोस्तों नया चैनल है मेरा जिसका नाम है लुकमान टेक्निकल लुकमान। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं अगली वीडियो में।